हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ श्री और मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत सारा स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ पुदीना चटनी की रेसिपी शेयर करूंगी। ये जो चटनी है, आप इसके साथ मसाला कुलचा, नान, चिकन टिक्का, पनीर टिक्का और कोई भी पकोड़ा, कुछ भी आप इसके साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनता है। एक बार ये रेसिपी को लास्ट तक देखें। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हमको लेना है एक मिक्सचर ग्राइंडर जार, जिसमें हम 1 कप पुदीने के पत्ते और 1 कप धनिया के पत्ते डालेंगे। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे 1.5 इंच बारीक कटी हुई अदरक और 3 से 4 ग्रीन चिलीज। थोड़ा सा पानी ऐड करें और ढक्कन लगाकर एक स्मूथ पेस्ट इसका बना लें। और यहाँ पे आपका ये अच्छे से ग्राइंडिंग हो चुका है। देखिए, ऐसे ही आपको प्लेन करके अच्छे से मिक्स करके ग्राइंडिंग करना है। अभी हम इसको साइड पे रखते हैं। नेक्स्ट हमको लेना है एक कटोरी में खट्टा दही। दही में आप एकदम पानी यूज ना करें, एकदम थिक कार्ड ही लेना है आपको। अभी आपको ये जो दही को अच्छे से बीट करना है, जैसे कि आपका ये दही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, एकदम प्लेन हो जाएगा। और यहाँ पे ये अच्छे से प्लेन हो गया है। अभी हम इसमें स्वाद अनुसार सादा नमक ऐड करेंगे और उसके बाद काला नमक। उसके बाद 1 टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ टीस्पून काश्मीरी रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून चाट मसाला। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने चटनी को बनाए थे, वही चटनी को हम डालेंगे दही में। अभी हमको ये सारे मसाले को दही के साथ धीरे धीरे करके अच्छे से मिक्स करना है और ये एकदम प्लेन हो जाएगा। वैसे ही आपको दही के साथ ये मसाले को अच्छे से मिक्स करना होगा। और ये बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही यम्मी बनता है। और यहाँ पे आपका शानदार पुदीने की चटनी एकदम रेडी है। एक बार घर पे जरूर ट्राई करें। मुझे लगता है कि आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। बाहर से या रेस्टोरेंट से ज्यादा आपका चटनी घर पे बनता है, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी और बहुत ही यम्मी तरीके से हम इसको शेयर किए हैं आप सभी के साथ। इसके साथ आप थोड़ा सा चिकन टिक्का, पनीर टिक्का, नान, मसाला कुलचा, कोई भी पकोड़ा, जो भी आपको ठीक लगे आप उसको खा सकते हैं। और रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए और एक लाइक करके जाइएगा। अगर आप मेरे चैनल में न्यू है तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। राइट साइड पे जो बेल बटन है उसको जरूर क्लिक करें, क्योंकि मैं जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन पहले आपके पास पहुंच जाएगा। प्लीज फ्रेंड, ये रेसिपी को आपके फैमिली फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए रहती हूँ, फिर मिलती हूँ और एक न्यू रेसिपी के साथ। थैंक यू सो मच।